हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ काले चने की सब्जी की रेसिपी। तो यहाँ पर मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सूखे काले चने की सब्जी। इससे पहले मैंने आपके साथ रसेदार काले चने की सब्जी की रेसिपी शेयर की, जिसको आप सभी ने बहुत पसंद किया। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक चेक कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, आप उसको एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा। और आज जैसा कि मैंने आपको बताया, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ सूखे काले चने की सब्जी। बहुत ही टेस्टी है। आप इसको पूरी के साथ स्पेशली खाइए, बहुत टेस्टी लगती है। वैसे तो आप इसको रोटी पराठे के साथ भी खा सकते हैं। आइए फटाफट से मैं दिखा देती हूँ कैसे इसको बनाना है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने 1 कप काला चना लिया, उसको अच्छे से मैंने 2-3 बार वॉश कर लिया और उसके बाद में इसको रात भर के लिए हमें पानी में भिगो कर रखना है। सुबह आप देखेंगे तो ये अच्छे से इस तरह से स्वेल हो जाएंगे और उसके बाद में इसको हम बॉईल करेंगे। आप चाहें तो अगर रात भर भिगो नहीं सकते हैं आप, तो इसको 6 से 7 घंटे तो आपको इसको भिगोना ही है। तो भीगे हुए काले चने होंगे तो बहुत अच्छे से बॉईल हो जाते हैं। अब बॉईल करने के लिए मैंने एक प्रेशर कुकर लिया है, इसमें हम चनों को डाल देंगे। पानी मैंने अलग कर दिया और चने मैंने सिर्फ डाले हैं। अब इसमें साफ पीने वाला पानी डालेंगे हम। पानी हमें इसमें इतना ऐड करना है कि चने अच्छे से डूब जाएं। तो मैंने इसमें 1 गिलास पानी ऐड किया है। अब इसमें हम आधी चम्मच नमक ऐड करेंगे। इसके साथ ही हम इसमें 1 चुटकी बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। सोडा ऐड करने से चने अच्छे से गल जाते हैं अंदर तक और कलर भी बहुत अच्छा आता है। तो ढक्कन लगाकर इसमें हाई फ्लेम पर 1 सीटी ले लें और उसके बाद में 10 मिनट तक इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर कुक कर लें। जब कुकर ठंडा हो जाएगा, सीटी अपने आप निकल जाएगी, तब उसके बाद में हम ढक्कन को खोलेंगे। तो कुछ इस तरह से आपको चने मिल जाएंगे। कुछ चने इसमें अभी भी गले नहीं है, क्योंकि इसमें 2 वैरायटी के चने हैं। तो अगर कुछ चने आपके बिल्कुल नहीं गले हैं तो आप उसको बिल्कुल डिस्कार्ड कर दें, हटा दें। और यहाँ पर अब मैं शुरू कर रही हूँ बनाना काले चने की सूखी सब्जी। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई ली है। इसमें मैंने लिया 1 टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल। आप ऑलिव ऑयल या फिर इसको रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं, पर मस्टर्ड ऑयल का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है सब्जी में। तो यहाँ पर अच्छे से ऑयल को मैंने हीट कर लिया और हीट करने के बाद में इसमें आधी चम्मच मैंने जीरा ऐड कर दिया। जीरे को भी अच्छे से चटक जाने दें और इसमें हरी मिर्च और अदरक ऐड कर दें। तो यहाँ पर मैंने 3 इंच अदरक का टुकड़ा लिया, जिसको मैंने अच्छे से बारीक काट लिया है, वो मैं ऐड कर रही हूँ। आप ग्रेट करके ऐड कर सकते हैं। तो अदरक का फ्लेवर चनों के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत अच्छा लगता है, तो आप इसमें ज़्यादा से ऐड करें। इसके साथ ही 2 हरी मिर्चों को मैं काट कर ऐड कर रही हूँ। बच्चों के लिए बना रहे तो हरी मिर्च आप इसमें कम ऐड करें। कुछ होल स्पाइसेस भी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने 1 तेज पत्ता लिया हुआ है, 3 सूखी लाल मिर्चें ली है, 1 मैंने बड़ी इलायची ली है, 3 लौंग ली है और 1 छोटा टुकड़ा मैंने दालचीनी का लिया है। ये सारे मसाले हम इसमें ऐड करेंगे। और ये जो आप देख रहे हैं ना बड़ी इलायची, इसको हम तोड़कर ऐड करेंगे ताकि सारा एरोमा ऑयल में आ जाए। तो ये देखिए, बड़ी इलायची को मैंने तोड़ दिया, उसके बाद ऐड किया है। अब ये देखिए, फ्लेम को मैंने लो कर दिया। जब मैंने इसमें होल स्पाइसेस ऐड किए तो मैंने फ्लेम को लो कर दिया और इसको अच्छे से आप भुनने दीजिए। तो जैसे ही हमारे अदरक और हरी मिर्च भुनता है, उसी के साथ हम इसमें प्याज भी ऐड कर देंगे। तो 1 बड़े साइज की प्याज को मैंने बिल्कुल फाइनली चॉप कर लिया, तो वो मैंने ऐड कर दिया है। अच्छे से इसको हम स्टर करेंगे। तो प्याज को आपको भूनना है 3-4 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर। ये देखिए, प्याज में हल्का सा कलर आ चुका है, तो बस अब मैं इसको और ज़्यादा नहीं भूनूंगी। आप चाहे तो प्याज को और भून सकते हैं। मैं यहाँ पर इसमें अब ऐड करने वाली हूँ टमाटर। तो सिंपली मैंने 2 मीडियम साइज के टमाटर लिए, उसके 4 पीसेस करके मैंने मिक्सी में उसकी प्योरे बना ली और वो ऐड किए मैंने। अब इसको भी हमें अच्छे से कुक करना है। तो प्याज तो ऑलरेडी कुक हो चुकी है, अब टमाटर को भी हमें कुक करना है। एक बार स्टर करेंगे और इसमें हम कुछ ड्राई स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ 1 टीस्पून कोरिएंडर पाउडर यानी धनिया पाउडर। अब इसमें हाफ टी स्पून मैं ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर। इसके साथ ही 1 टीस्पून मैं इसमें रेड चिली पाउडर ऐड कर रही हूँ। सारे स्पाइसेस को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो टमाटर के पेस्ट को अब हमें अच्छे से भूनना है और मसाले भी भुन जाएंगे, साथ ही टमाटर का पेस्ट भी अच्छे से भुन जाएगा। तो अब इसमें नमक भी ऐड कर दीजिए। हाफ टी स्पून मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। तो काले चने को जब हमने बॉईल किया था तब भी हमने नमक ऐड किया था, इसलिए मैंने इसमें नमक अभी कम ऐड किया है। सब्जी बनने के बाद में अगर आपको नमक कम लगे तो आप इसमें कभी भी ऐड कर सकते हैं, पर शुरुआत में आप ज़्यादा ना ऐड करें। तो अच्छे से पेस्ट को भून लीजिए। 2 से 3 मिनट का टाइम लगेगा और इस तरह से आपको पेस्ट भूनकर रेडी मिल जाएगा। जब टमाटर का पेस्ट भुन जाए तो इसमें हम ऐड करेंगे बॉईल किया हुआ काला चना। तो यहाँ पर काला चना आप देख सकते हैं, इसमें थोड़ा सा पानी भी है, वो भी मैं ऐड कर रही हूँ। इसको ऐड करने के 2 रीजंस हैं फ्रेंड्स। पहला तो ये कि जो काफ़ी सारा न्यूट्रिशन होता है काले चने का, जब इसको हम बॉईल करते हैं तो काफ़ी सारा जो न्यूट्रिशन है वो पानी में आ जाता है और उसका काफ़ी फ्लेवर भी पानी में होता है। तो पानी को अगर आप फेंक देंगे तो आप अपना ही नुकसान करेंगे। तो अगर आप इसको खाएंगे या पिएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा हमारी हेल्थ के लिए। तो इसको ज़रूर इंक्लूड करें। साथ ही जब इसी पानी में हम जब चनों को अच्छे से कुक करेंगे तो एक तो फ्लेवर बहुत अच्छा आता है चने की सब्जी का, और साथ ही मसालों के साथ में थोड़ा सा पकने के लिए सब्जी को पानी चाहिए ही। तो ये देखिए, अब मैंने फ्लेम को मीडियम रखा हुआ है और इसको मैं ढक्कन लगा देती हूँ। अच्छे से मैं इसको 3 से 4 मिनट तक कुक करूँगी।
4 मिनट के करीब हो चुके हैं और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से, ये देखिए पानी काफ़ी एब्जॉर्ब हो चुका है और काफ़ी ड्राई हो चुके हैं ये, और काफ़ी सारा एरोमा अच्छे से चनों के अंदर जा चुका है। तो इसको मैं थोड़ा सा और ड्राई करूँगी, पर इससे पहले मैं इसमें ऐड कर देती हूँ 1 टीस्पून कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी मैं ऐड कर रही हूँ, बहुत ही बढ़िया इससे फ्लेवर निकल कर आता है। हाथों के बीच में रब करके भी आप ऐड कर सकते हैं, मैं इसको ऐसे ही ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पर आप चाहें तो गरम मसाला और भी ऐड कर सकते हैं, पर चूंकि हमने इसमें होल स्पाइसेस का यूज़ किया था, खड़े गरम मसाले यूज़ किए थे, इसलिए अब मैं इसमें गरम मसाला पाउडर नहीं ऐड कर रही हूँ। और अगर आप चाहें तो ऐसा भी कर सकते हैं कि आप खड़े गरम मसाले ना यूज़ करें और लास्ट में आप इसमें आधी चम्मच गरम मसाला सिर्फ पाउडर ऐड कर दें, तब भी आपके काले चने की सब्ज़ी बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो अगर आप इसको ग्रेवी वाला बनाना चाहते हैं तो आप इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा ऐड कर दें, अभी पानी को बॉईल करके ऐड करें, और तो आपकी बन जाएगी ये रसेदार काले चने की सब्जी। मैं यहाँ पर इसको ड्राई बना रही हूँ, तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर इसका पानी सुखा रही हूँ। तो ढक्कन लगा देते हैं हम, और ढक्कन लगाकर इसको वापस से हम 3 से 4 मिनट तक कुक करेंगे। 4 मिनट के करीब मैंने इसको कुक कर लिया और आप देख सकते हैं काले चनों का पानी बिल्कुल सूख चुका है, एकदम ड्राई हो चुके हैं और तैयार है हमारी काले चने की सूखी सब्जी। लास्ट में इस पर डालिए थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और आप इसको सर्व कीजिए। तो आप भी इसको बनाइए, ट्राई कीजिए अपने घर में, और इसको आप नवरात्रों में भी बना सकते हैं। सिर्फ फ़र्क ये रहेगा कि आप इसमें प्याज का यूज़ ना करें, लहसुन का यूज़ ना करें, तो इसको आप माता के भोग के लिए भी बना सकते हैं। अगर बिना प्याज लहसुन के आप जानना चाहते हैं कैसे आप बना सकते हैं काले चने की सब्जी या फिर सूखे काले चने, तो आप मुझे लिख सकते हैं भोग के लिए कैसे बनाए जाते हैं नवरात्रों में, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपको वो भी सिखा दूंगी। तो मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच, बाय।